فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، الذي من علينا بنبيه دون الأمم الماضية والقرون السالفة، سيد خلق الخالق، حامل رسالة المرسل، الصادق المصدق، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواحنا له الفداء. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين، من يوم عداوتهم ويوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لنا قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سامعین کرام، گفتگو کا عنوان بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا مختصر تعارف، اور اس بات کا جواب کہ واقعہ کربلا میں فتح کس کی ہوئی. سورہ فصلت قرآن مجید کا 41واں سورہ، اس سورہ کی جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، وہ لوگ کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب، ہمارا پالنے والا صرف اور صرف اللہ ہے، ثم استقاموا، اس کے بعد اپنی بات پر ڈٹے رہتے ہیں، ثابت قدم رہتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کہ تم کسی قسم کا خوف نہ کرو اور کسی قسم کے غم میں مبتلا نہ ہو، وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون، اور انہیں خوشخبری دی جاتی ہے اس جنت کی کہ جس جنت کا وعدہ ان سے کیا گیا تھا. تو پروردگار عالم یہاں اس آیت میں واضح
और साफ बात मालूम है कि उन लोगों की बात नहीं करना चाहता कि जो जबान से सिर्फ इतना कह देते हैं कि हमारा रब अल्लाह है, बल्कि ये उन अजीम हस्तियों की बात है कि जो इस बात पर कि हमारा रब अल्लाह है ये कहने के बाद ऐसा इकदाम करते हैं कि साबित कदम रहते हैं, और ऐसी साबित कदमी कि मलाइका उन पर नाजिल होते हैं। तो ये बात वाज़े है कि ये मेरी और आपकी बात नहीं है, ये आम मुसलमानों की बात नहीं है, आम मोमिनीन की बात नहीं है, बल्कि उन अफराद की बात है जिन पर मलाइका नाजिल हो रहे हैं। तो फरमाया वो लोग के जो साबित कदम रहते हैं मलाइका उन पर नाजिल होते हैं। सवाल ये था कि कर्बला में आखिर फतह किसकी हुई? तो अगर आप बज़ाहिर देखें, ज़ाहिरी तौर पर इमाम हुसैन अलैहि सलाम को शहीद कर दिया जाता है, उनके अस्हाब को शहीद कर दिया जाता है, बनी हाशिम के जवानों को शहीद कर दिया जाता है, अहले बैत को असीर कर दिया जाता है, पानी बंद कर दिया जाता है, लेकिन अगर आप फतह देखना चाहें तो फतह मौला हुसैन की ये है कि हज़रत आदम से लेकर खातम तक और खातम से लेकर मौला हुसैन से पहले तक किसी अल्लाह के वली का ये इकदाम नज़र नहीं आता कि उनको शहीद किया जाए, उनके घर वालों को शहीद किया जाए, उनके असहाब को शहीद किया जाए, और इतने कुर्बानियों को देखने के बाद भी मौला हुसैन की तरह उस मुतालबे को कि जो यजीद मुतालबा कर रहा था कि हुसैन की बैअत को हासिल कर ले, मौला हुसैन ने यजीद मलऊन की बैअत ना करके बता दिया कि तुम अगर हमारे घर वालों को भी कुर्बान कर दो, हमारे असहाब को भी शहीद कर दो, हमारे अहले बैत को भी असीर कर लो, तब भी ये हुसैन वो हुसैन है कि जिस तरीके से फिरौन ने ये कहा था कि अना रब्बुकुमुल आला, कि मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ, तुम इस बात को मान लो, और मूसा ने इस बात को नहीं माना था और कहा था कि हमारा रब सिर्फ अल्लाह है, लेकिन वो कुर्बानियाँ कि जो हुसैन ने दी वो मूसा ने नहीं दी थी, हुसैन ने उन कुर्बानियों को भी देकर बता दिया कि हम ये जब कहते हैं कि रब्बुनल्लाह अल्लाह हमारा रब है, तुम मस्तकामु उसके बाद इस तरीके से साबित कदम रहते हैं कि अल्लाह मलाइका को हम पर नाजिल करता है और हमारी मदद कर्बला के मैदान में ऐसी मदद करता है कि अगर छोटे शिशमाही को भी कुर्बान होते हुए देखते हैं तब भी हुसैन के ईमान में जरा बराबर भी तजलजुल वाकई नहीं होता, जवान बेटे अली अकबर की कुर्बानी को देखते हैं तब भी कोई तजलजुल पेश नहीं आता और हुसैन का ईमान साबित कदम रहता हुआ नजर आता है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। और ये मौला की जो साबित कदमी है वो कर्बला के अंदर ही महदूद हो जाती अगर ज़ैनब ना होती, अगर ज़ैनब ना होती तो कर्बला कर्बला में ही महदूद रह जाती। ये जनाबे ज़ैनब सलामुल्ला अलैहा का कमाल और उनकी फजीलत थी कि उन्होंने कर्बला को कर्बला में ही रहने नहीं दिया, बल्कि पैगामे कर्बला को पूरी दुनिया में इस तरीके से फैला दिया कि आज भी यजीद का नाम लेने वाला कोई नजर नहीं आता है, अगर कोई नाम लेने वाला नजर आता है तो हुसैन इब्न अली का नाम लेने वाला नजर आता है। ये जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कौन थी? जनाबे ज़ैनब वो हस्ती हैं कि जब इनकी 5 हिजरी में विलादत होती है तो ये 5 से 6 साल का अरसा अल्लाह के हबीब की जिंदगी में गुजारती हैं, और इस तरीके से गुजारती हैं कि जब उनकी विलादत होती है तो विलादत के वक्त अल्लाह के हबीब अपनी बेटी सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद को ये खबर देते हैं कि ऐ मेरी बेटी, ये जो बच्ची जिसकी विलादत हुई है
ये कर्बला के मैदान में हुसैन इब्ने अली के साथ होगी, उनके हमराही में होगी। तो जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा गिरिया शुरू करती हैं और अल्लाह के हबीब भी मौला हुसैन और जनाबे जैनब पर गिरिया करते हुए नज़र आते हैं, जो दलील है इस बात की कि हुसैन पर और जनाबे जैनब पर गिरिया अल्लाह के हबीब की सुन्नत है। तो जो भी ये दावा करता है कि वो अल्लाह के हबीब की सुन्नत पर अमल पैरा है, तो उसे चाहिए कि वो भी मौला हुसैन और जनाबे जैनब पर गिरिया करे। और सिर्फ यही नहीं, जनाबे सैयदा एक मरतबा अल्लाह के हबीब के पास आती हैं और आकर कहती हैं कि ए अल्लाह के रसूल, मैं ये देखती हूँ कि ये जैनब वो बच्ची है कि जो अपने भाई हुसैन से इस कदर मोहब्बत करती है कि जब भी हुसैन घर से बाहर तशरीफ़ ले जाते हैं तो मौला हुसैन और जनाबे जैनब के सिन में 1 साल का फ़र्क था। मौला हुसैन की विलादत 4 हिजरी में हुई, जनाबे जैनब की विलादत 5 हिजरी में हुई। तो जनाबे जैनब के बारे में अल्लाह के रसूल की बेटी एक फरमाती हैं कि जब भी हुसैन घर से बाहर जाते हैं तो जनाबे जैनब सलामुल्लाह अलैहा उनकी जुदाई में गिरिया करती हैं और उस वक्त तक रोती हैं जब तक हुसैन घर पर वापस तशरीफ़ नहीं ले आते। तो अल्लाह के हबीब खबर देते हैं, ए मेरी बेटी, ये खबर मैं तुम्हें देना चाहता हूँ कि कर्बला के मैदान में हुसैन इब्ने अली का सहारा बनने वाली खातून कोई और नहीं, ये हुसैन की बहन जैनब होगी। अजीज़ाने गिरामी, सिर्फ इस कदर हुसैन की मोहब्बत जनाबे जैनब सलामुल्लाह अलैहा से ना थी, बल्कि इससे बढ़कर इतना मौला हुसैन से जनाबे जैनब मोहब्बत करती थी कि भाई की मोहब्बत में जनाबे जैनब एक मरतबा ये जुमला कहती हुई नज़र आती हैं कि ये हुसैन वो हुसैन है कि जिसकी इताअत और जिसकी मदद का हुक्म मुझे अल्लाह के हबीब ने दिया है। अज़ीज़ाने गिरामी, ये सैयदा वो सैयदा हैं कि अगर आप इनके इल्म की तरफ तवज्जो करना चाहते हैं तो इनका इल्म इस कदर ज़्यादा कि जब आप देखते हैं कि अल्लाह के हबीब की शहादत वाक़े हो जाती है 11 हिजरी के अंदर, तो जनाबे जैनब का सिन अगरचे के बहुत कम है और उनका सिन 5 से 6 साल का अरसा है, लेकिन इसके बाद भी मौला कायनात के ज़माने में और जनाबे सैयदा के ज़माने में वो इल्म व हिकमत की बातें कि जो अल्लाह के हबीब से सुनी हुई थी जनाबे जैनब बयान करती हैं। उलूमे कुरान की तफसीर, कुरान मजीद की तफसीर पेश करती हुई नज़र आती हैं। और ये जनाबे सैयदा जैनब वो हस्ती हैं कि कूफा में मौलाए कायनात की शहादत 40 हिजरी में वाक़े होती है और 11 हिजरी में अल्लाह के हबीब की शहादत वाक़े होती है। इस एतबार से जनाबे जैनब का सिन अगर आप 40 में से 5 साल 5 हिजरी में जनाबे जैनब की विलादत हुई है अगर आप वो मिन्हा कर देते हैं तो 35 साल का अरसा जनाबे जैनब ने मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा है। इस ज़माने में भी कूफा में, जहां मिंबरे कूफा पर मौला तफसीर कुरान पेश किया करते थे, वहां कूफा की गलियां गवाही देती हैं कि वहां एक ऐसा घर है कि कूफे की औरतें जब कुरान की तफसीर सुनना चाहती थीं तो वो जनाबे जैनब सलामुल्लाह अलैहा के घर में तशरीफ़ ले जाती थीं। सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। और जनाबे जैनब का मकाम और मर्तबा इस कदर बुलंद कि मौला हसन मुश्तबा के साथ भी जनाबे जैनब ने ज़िंदगी का एक बड़ा अरसा गुजारा कि मौला हसन मुश्तबा की शहादत 50 हिजरी में वाक़ होती है। जनाबे जैनब ने 45 साल का अरसा अपने भाई हसन मुश्तबा के साथ गुजारा है। मौला हसन मुश्तबा के ज़माने में भी जनाबे जैनब ने इस तरीके से तालीमात अहले बैत को रोशनास कराया लोगों के दरमियान कि लोग जब चाहते थे कि उन मसाइल को सीखें कि जो ख़वातीन के मसाइल अल्लाह के हबीब बयान किया करते थे तो वो जनाबे जैनब से वो ख़वातीन रुजू किया करती थी और जनाबे जैनब दीनी उलूम को बेहतरीन तरीके से लोगों तक पहुंचाया करती थी। मौला हुसैन की शहादत 61 हिजरी में हुई है। 61 हिजरी में से अगर आप 5 साल के अरसे को मिन्हा कर देते हैं तो जनाबे जैनब सलामुल्लाह अलैहा की उम्र उस वक्त तक
कि जिस वक्त अल्लाह के हबीब का ये नुमाइंदा कैबला के मैदान में मौजूद है तो 61 में से आप 5 को अगर माइनस कर लेते हैं तो जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा 57, 56 इन दो में से किसी एक अदद के मुताबिक अल्लाह के रसूल के नवासे के साथ ज़िंदगी गुजारती हुई नज़र आती हैं। और आप ये अजीब इत्तेफाक देखिए कि जिस तरीके से 61 हिजरी के अंदर जनाबे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत वाक़ होती है, 4 हिजरी में उनकी विलादत हुई है, तो जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कुल सिन मुबारक 57 साल उम्र बनता है, जनाबे ज़ैनब की जब शहादत 62 हिजरी में वाक़ होती है तो 62 हिजरी में जनाबे ज़ैनब की शहादत भी 57 साल की उम्र में वाक़ होती है। शायद ये करामत हो कि जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ये बताना चाहती हो और अल्लाह ये बताना चाहता हो कि ये ज़ैनब वो ज़ैनब है कि उम्र के एतबार से भी 57 साल की उम्र के अंदर जिस तरीके से मौला हुसैन की शहादत हुई, जनाबे ज़ैनब ने अपने भाई के साथ इस तरीके से ज़िंदगी गुजारी कि उनकी कुल ज़िंदगी की उम्र भी 57 साल बनती है। जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की सखावत को अगर आप देखते हैं तो सखावत इस कदर ज़्यादा कि जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जब कैबला के बाद कूफा और शाम के अंदर मौजूद हैं तो उस वक्त मौला सज्जाद ये कहते हैं कि वो ज़ैनब जो हमेशा खड़े होकर नमाज पढ़ा करती थी, एक दफ़ा मैंने उन्हें देखा कि वो बैठ कर नमाज पढ़ रही हैं, तो मैंने पूछा कि ऐ मेरी फूफी आप ये बताइए कि आप बैठ कर क्यों नमाज पढ़ रही हैं, तो जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ये कहती हैं कि ऐ बेटा ये वक्त वो वक्त है कि जो खाना इन अहले बैत के लिए आता है और इन असीरों के लिए आता है वो बहुत कम है, तो मैं अपने हिस्से का खाना भी बच्चों में और ख़वातीन में तकसीम कर देती हूँ और मुझ में अब इतनी कुव्वत नहीं है कि मैं खड़े होकर नमाज पढ़ सकूँ, इसलिए मैं बैठ कर नमाज पढ़ रही हूँ। वो खातून जो 56 से 57 साल की उम्र में है इस वक्त भी सखावत के इस आला मकाम पर मौजूद हैं कि अपने हिस्से का खाना बच्चों में तकसीम कर देती हैं। और इल्म की बुलंदी को जनाबे ज़ैनब की इल्म के मकाम को अगर मौला सज्जाद बयान करते हैं तो इस तरीके से बयान करते हैं कि या सैयदा ऐ सैयदा अंती बिहम्दिल्लाह आलिमतुन गैरा मुअल्लमतिन व फहिमतुन गैरा मुफहमा, कि ऐ फूफी आप ऐसी आलिमा हैं, आपके पास ऐसा इल्म मौजूद है कि आपको किसी ने इल्म सिखाया नहीं है, कोई टीचर आपको सिखाने के लिए नहीं आया बल्कि खुदा की जानिब से आपको इल्म मिला है और आप इल्म लदुन्नी की मालिका हैं। और जहां आप समझदारी की बात करें तो जनाबे ज़ैनब समझदारी के इस मकाम पर हैं कि फहिमतुन गैर मुफहमा, कि आपको किसी ने समझदारी सिखाई नहीं है, आपको किसी ने फहम सिखाया नहीं है बल्कि आपका फहम खुदा की जानिब से है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा मौला हुसैन के ज़माने में जिस तरीके से ज़िंदगी गुजारती हुई नज़र आती हैं, वैसे ही इमाम सज्जाद के ज़माने में भी दीन पर इस्तकामत के साथ ज़िंदगी गुजारती हैं। ऐसे कि जब शाम गरीबा में खेमों को जलाया जाने लगा और नजरे आतिश किया जाने लगा तो जनाबे ज़ैनब ने 4 मकाम पर इमाम सज्जाद की मदद की है। पहला वो मकाम है कि जब खेमों को आग के शोलों ने घेर लिया और खेमे नजरे आतिश हो गए तो इमाम सज्जाद जो बीमार कैबला हैं वो खेमे में मौजूद थे, उन्हें खेमों से निकालने में मदद देने वाली खातून का नाम जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा है। दूसरा वो मकाम कि जब शिमर ताजियाने लगा रहा था और इमाम सज्जाद के हाथों में जंजीरें बांधना चाहता था और गले में तौक लगा रहा था और ताजियाने मार रहा था तो उस वक्त इन ताजियानों को से बचाने वाली हस्ती जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हैं। तीसरा वो मकाम कि जब इब्ने ज़ियाद ने पूछा मौला सज्जाद से कि ऐ जवान तुम कौन हो, तो कहा मैं अली इब्ने हुसैन हूँ, तो इब्ने ज़ियाद ने कहा कि क्या अली इब्ने हुसैन को कैबला में अल्लाह ने कत्ल नहीं कर दिया था, तो इमाम सज्जाद ने उस वक्त ये जवाब दिया कि हाँ मेरा एक भाई था बड़ा भाई अली अकबर,
कि जो अली इब्ने हुसैन था उसे कर्बला में तुम जालिमों ने कत्ल किया था, अल्लाह ने कत्ल नहीं किया था, तुम जालिमों ने कत्ल किया था। तो वो कहता है कि क्या मौत देने वाली जात खुदा की नहीं है? तो इमाम सज्जाद जवाब देते हैं कि अल्लाह यतवफ्फल अनफुस, देखो मौत के वक्त रूह को कब्ज करने वाली जात परवरदिगार आलम की है, लेकिन अगर कोई शख्स जालिमाना तौर पर किसी को कत्ल कर देता है तो वो कातिल अपने कत्ल का जिम्मेदार है, चाहे वो काबिल ने हाबिल को कत्ल किया हो या काबिली गिरोह जो यजीदी गिरोह था उसने मौला हुसैन के हाबिली गिरोह को शहीद किया हो। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो इब्ने ज़ियाद उस वक्त चाहता था कि मौला सज्जाद को कत्ल कर दे। जनाबे ज़ैनब आगे बढ़कर ये कहती हैं कि अगर तू चाहता है कि इस जवान को कत्ल करे तो तुझे मेरी लाश से गुजरना पड़ेगा, और जनाबे ज़ैनब आगे बढ़कर मौला सज्जाद को बचा लेती हैं। इब्ने ज़ियाद कहता है कि हम इस खातून को कत्ल करके अपने आप पर धब्बा नहीं लगाना चाहते, और इमाम सज्जाद की जिंदगी बच जाती है। बिल्कुल इसी तरीके से इमामत को बचाने वाली जनाबे ज़ैनब उस वक्त भी कि जब शाम के दरबार में यजीद चाहता था कि मौला सज्जाद को कत्ल कर दे, जनाबे ज़ैनब आगे बढ़कर यजीद के साथ खिताब करती हैं और ये जुमला कहती हैं कि ए यजीद, तू जिस आयत की तिलावत कर रहा है तो इज्जो मंतशा व तुजिल्लो मंतशा, मैं इसका जवाब देने के लिए नहीं आती और तुझसे कलाम करने के लिए नहीं आती, अगर चूंकि मैं तुझे इस लायक ही नहीं समझती कि मैं तुझसे कलाम करूं, लेकिन चूंकि तूने कुरान की आयत को दलील बनाया है और हम पर इल्जाम लगाना चाहता है कि हमें नऊज़ु बिल्लाह खुदा ने जलील किया, तो याद रखना ये आयत हमारे शरफ को मकाम को बयान कर रही है कि अल्लाह ने हमें इज्जत बख्शी है और तुझे जलील कर दिया है, इसलिए कि खुदा कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है वला यहसबन्नल्लज़ीना कफरू, वो लोग के जो कुफर इख्तियार कर चुके हैं वो ये ना समझें कि अन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम, कि हमने जो उन्हें मोहलत दी है वो उनके लिए खैर है और उनके लिए फायदा है नहीं, इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादू इस्मा, कि हमने उन्हें मोहलत इसलिए दी है कि वो अपने गुनाहों में इजाफा कर लें और अपना गुनाह जितना ज्यादा करते हैं कर लें, फिर उनके बाद लहुम अज़ाबुम मुहीन, उनके लिए खतरनाक अज़ाब उनका इंतजार कर रहा है। जब जनाबे ज़ैनब के इस कलाम को सुना तो यजीद चाहता था इमाम सज्जाद को शहीद कर दे, इमाम सज्जाद को कत्ल कर दे, तो जनाबे ज़ैनब ने आगे बढ़कर कहा कि ए यजीद, कि जिस तरीके से क्या तूने अहले बैत के खून से अपने हाथों को रंगीन किया है, क्या तू नस्ले रसूल अल्लाह को इस दरबार में भी मिटाना चाहता है? तो यजीद एक दफा रुक जाता है और इस इकदाम को अंजाम नहीं देता। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। और सिर्फ यही नहीं, इमाम बाकर अलैहि सलाम की जिंदगी में भी जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा नजर आती हैं इस तरीके से कि कर्बला के मैदान में इमाम बाकर अलैहि सलाम की उम्र 4 साल की उम्र है, जहाँ कर्बला में मौला हुसैन का तस्किरा होता है, जहाँ इमाम सज्जाद का तस्किरा होता है, वहीं इमाम बाकर अलैहि सलाम का भी तस्किरा होता है कि इमाम बाकर अलैहि सलाम की ज़ात वो ज़ात थी कि जब मौला हुसैन जंग के लिए जाते हैं तो जब जुलजना तनहा आता है तो वो वाहिद बच्चा जिसने आकर खैमों में जुलजना के तन्हा आने की खबर दी है वो हमारे 5वें इमाम हैं। दूसरी सिफत कि जब कर्बला के बाद इमाम सज्जाद को मौला हुसैन के खुतबों को बयान करने पर पाबंदी थी, ये 5वें इमाम हैं कि जिन्होंने कर्बला में इमाम हुसैन के खुतबों को हिफ्ज करने किया हुआ था, उन हिफ्जशुदा खुतबों को मौला सज्जाद के ज़माने में इमाम बाकर अलैहिस्सलाम बयान करते हैं। और तीसरी चीज़ कि जो ज़ियारत आशूरा कि जो हदीस कुदसी शुमार की जाती है और तो अल्लाह के हबीब पर 2 वही नाजिल हुआ करती थी, एक वही वो हुआ करती थी कि जो कुरान की सूरत में मौजूद है और दूसरी वही जिसे हदीसे कुदसी कहा जाता है,
ज़ियारत आशुरा जो आदि से कुदसिया में से है, वो भी सफवान बिन मेहरान जिसने रिवायत की है, वो ज़ियारत आशुरा मेरे और आपके पांचवे सरकार इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से रिवायत हुई है। तो इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने कर्बला को जिस तरीके से बयान किया है, ये उनके मकाम वाला और उनकी अजमत की दलील है। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने जिस तरीके से इमाम सज्जाद को इमामत को महफूज रखा, यही जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कर्बला के मैदान में इमाम बाकर अलैहिस्सलाम को भी महफूज रखती हैं, ताकि इमामत का सिलसिला महफूज रहे। जिस तरीके से विलायत को बचाने वाली जनाब सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा थी, वैसी ही इनकी ये बेटी ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा विलायत का दिफा करने वाली बनती हुई नजर आती हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। और ये जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा सिर्फ उन बच्चों को ही बचाने वाली नहीं थी, बल्कि इनकी जिम्मेदारी उन बच्चियों को भी बचाने वाली थी कि जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की पनाह में आ जाया करती थी, कि जब यजीद के दरबार में किसी खबीस शख्स ने जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा की तरफ निगाह की तो और उन्हें कनीजी में लेने का मुतालबा किया, तो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के पीछे ये बीबी सकीना खड़ी हो जाती हैं और पनाह ले लेती हैं। और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा एक मरतबा जुमला कहती हैं कि ए यजीद, तू याद रखना कि ये हुसैन और हुसैन की बेटी और ये अहले बैत अल्लाह के रसूल के अहले बैत हैं, कि जिन्हें कभी भी कनीजी में नहीं लिया जा सकता। इस तरीके से जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अहले बैत की बच्चियों को भी बचाती हैं। ये सकीना कौन सकीना है? ये सकीना वो सकीना है कि जब कर्बला के मैदान में मौला हुसैन को खबर मिली थी कि मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत वाकई हो चुकी है, तो ये सकीना देखती हैं कि मौला हुसैन मुस्लिम की बेटी को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं कि ऐ मुस्लिम की बेटी, तुम ये ना समझना कि तुम अब यतीम हो चुकी हो। अल्लाह के हबीब की यह हदीस है कि अना व काफिलुल यतीम कहातैन, कि मैं और यतीम की सरपरस्ती करने वाला जन्नत के अंदर इस तरीके से होंगे और दोनों उंगलियों को बुलंद किया था। तो ए मुस्लिम की बेटी, तुम याद रखना तुम्हारा सरपरस्त हुसैन की सूरत में जिंदा है। उनके सर पर हुसैन ने, मौला हुसैन ने दस्ते शफकत को फेरा। मैं कहूंगा मौला अर्ज़े अदब के साथ, मौला मैं अर्ज करूंगा कि आप जनाबे सकीना को ये वाकया ना देखने दें, लेकिन मौला हुसैन के इस मंजर को जनाबे ज़ैनब ने और जनाबे सकीना ने देख लिया था। एक मरतबा मौला हुसैन कहते हैं, ऐ बहन ज़ैनब, वो दो बालियां लेकर आओ कि जो मैंने तोहफे में देने के लिए रखी है। जनाबे ज़ैनब उन दो बालियों को लाती हैं और मौला हुसैन मुस्लिम की बेटी को उन मुस्लिम के बेटी के कानों में उन दोनों बालियों को पहनाते हैं। एक मरतबा जनाबे सकीना इस मंजर को अपने जहन में महफूज कर लेती हैं, और जब जिंदाने शाम में जनाबे सकीना फरियाद करती हैं, तो उन फरियाद के अंदर ऐसे अल्फाज मौजूद हैं जो शामे गरीबा के हाल को बयान कर रहे हैं, कि शामे गरीबा के हाल को बयान करते हुए जनाबे सकीना फरियाद करती हैं जिंदाने शाम में, बाबा आप जब मुझसे जुदा हो गए तो शामे गरीबा में एक शकी मेरे नजदीक आता है और मेरी चादर को छीनना चाहता है। अजादारो, जब एक तीन या चार साल की बच्ची से उसकी चादर छीनी जाती है, तो वो अपने दोनों हाथों से अपनी चादर को मजबूती से पकड़ लिया करती है। सकीना कहती है, बाबा जब शकी मेरे नजदीक आया ना, मैंने अपने दोनों हाथों से अपनी चादर को मजबूती से थाम लिया, मेरा चादर को थामना था। जालिम आगे बढ़ता है, एक कोड़े को बुलंद करता है, सकीना का पहलू जख्मी होता है, सकीना जमीन पर गिर जाती है। फिर ये कहती है, बाबा जब मेरी चादर छीन गई, शकी आगे बढ़ा,
उसने मुझे बालों से पकड़ कर ये चाहा, मेरे कानों से गोशवारों को छीन ले जो आपने मुझे तोहफे में दिए थे। बाबा जब मुझसे उन गोशवारों को छीनने के लिए कानों की तरफ बढ़ता है, अजादारों जब किसी छोटी बच्ची के कानों को सिवा हाथ लगाना चाहेंगे वो मजबूती से अपने दोनों कानों को पकड़ लेगी। सकीना कहती है बाबा जब उस जालिम ने उससे बालियों को छीनना चाहा मैंने मजबूती से अपने कानों को पकड़ लिया, जालिम आगे बढ़ा उसने मुझे मेरे बालों को खींच कर तमाचे मारे। सकीना फरियाद करती रही बाबा कहाँ है बाबा कहाँ है। जब सकीना की फरियाद इन अशार की सूरत में या बता कहकर बुलंद होना शुरू हुई, यजीद का कमरा जिंदाने शाम के नजदीक जिंदाने शाम से मुत्तसिल था। एक मर्तबा कहता है कि ये किसकी आवाज है जो मुझे सोने नहीं देती। एक दफा दरबारी कहता है कि सरदार ये हुसैन की छोटी बच्ची की आवाज है जो बाबा बाबा कहकर पुकारती है और ये फरियाद करती है कि बाबा आप मुझे अपने पास बुला लें। अजादारों वो वक्त भी आता है कि यजीद कहता है कि जाओ इस बच्ची को इसके बाबा का सर दे दो, मौला हुसैन का सर दे दो। बस मौला हुसैन के सर को एक तश्त में रखा जाता है और उस पर एक कपड़ा लपेटा जाता है। जब जिंदान में इस तश्त को लाया जाता है जनाबे सकीना इस तश्त को देखती है तो ये कहती है जालिमो मुझे खाना नहीं चाहिए मुझे मेरे बाबा का सर चाहिए। बस तश्त को लाया जाता है कपड़े को हटाया जाता है, जनाबे सकीना अपने बाबा के सर को गोद में लेती है, कभी पेशानी को चूमती है तो देखती है तीर के पेवस्त होने का निशान है। कहती है बाबा जब आप मुझसे जुदा हुए थे तब तो आपकी पेशानी खून से रंगीन ना थी। जब जनाबे सकीना मौला हुसैन के लबों को देखती है तो मंजर याद आता है कि यजीद मलून ने हुसैन के उन्हीं लबों को जिन्हें अल्लाह के रसूल चूमा करते थे छड़ी से इन्हीं लबों की तौहीन की थी। जब जनाबे सकीना मौला हुसैन के दाढ़ी को देखती है तो कहती है बाबा जब आप उससे जुदा हुए थे तब तो आपकी रीश मुबारक खून से खिजाब ना हुई थी। जब गर्दन को देखती है तो कहती है बाबा आपकी गर्दन की हालत उस वक्त तो ऐसी ना थी जब आप उससे जुदा हुए थे। ये कहती कहती बेहोश होकर जमीन पर गिरती है। बस जमीन पे गिरना था, जनाबे ज़ैनब आगे बढ़ती है कहती है बेटी सकीना मौला सज्जाद आगे बढ़ते हैं जनाबे ज़ैनब के शाने पर हाथ रख कर कहते हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.